अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं शोरूम पर गाड़ी पसंद करने जा रहा हूँ। अब हम आ गए हैं शोरूम के अंदर। अब हम गाड़ी के सामने खड़े हैं, पसंद करने लगे हैं। मैंने गाड़ी ले ली है अल्लाह के करम से, जी वैगन। बस दुआओं में याद रखना और कमेंट में जरूर बताओ कैसी लगी मेरी चॉइस। फाइनली मैं घर जा रहा हूँ, तो इंशाल्लाह कल मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।